पहले इसको सुनो। इस इंजन में आप देख रहे हो हैवी नॉकिंग साउंड आ रहा है। ये प्रॉब्लम मेनली कनेक्टिंग रॉड की वजह से होती है। जब इंजन को खोला गया तो क्लियर हो गया है कि 4th नंबर का कनेक्टिंग रॉड बेंड था। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में, जैसे कि आप देख रहे हो 3rd एंड 2nd जब टॉप डेड सेंटर पे जब पिस्टन आ रहा है तो इक्वल है। अभी हमको उसको रोटेट करके भी मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे कि अभी देख रहे होंगे 1st सिलेंडर और 4th सिलेंडर का आप देख लो सही से। 1st सिलेंडर जो प्रॉपरली टॉप डेड सेंटर पे आया, बट 4th सिलेंडर थोड़ा नीचे की तरफ है। इससे क्लियर कट पता चल जाता है कि 4th वाला कनेक्टिंग रॉड बेंड है। सोल्यूशन सिंपल है, कनेक्टिंग रॉड को रिप्लेस करना होगा और क्रैंकशाफ्ट का भी इंस्पेक्शन करना ज़रूरी है। अगर आपको ये शॉर्ट वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।